हेलो गाइज, हम जहाँ ठहरे हुए हैं उसके छत के ऊपर में खड़े होके मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ आंध्र प्रदेश में इवनिंग टाइम में जो बारिश होता है उसका नज़ारा। और जिस तरफ देखो बस घर ही घर है, घर ही घर है, हर जगह बस घर ही घर है यार। और यहाँ का पीपल अपना लैंग्वेज मतलब वो हिंदी नहीं समझ रहे हैं। उनका लैंग्वेज हमको नहीं आता, हमारा लैंग्वेज उनको नहीं आता है, तो इसी से हमारा डिस्टरबेंस होता है और हम लोग उसी से परेशान हैं और मस्ती भी कर रहे हैं इसी के चलते।